तो दोस्तों जब भी आपके व्हाट्सएप पर कोई भी व्यक्ति मैसेज सेंड करता है तो आपको नोटिफिकेशन साउंड नहीं मिल पाता है। यानी कि फ्रेंड आपके व्हाट्सएप से कोई भी व्यक्ति आपको मैसेज सेंड करता है, या तो फोटो सेंड करता है या तो वीडियो सेंड करता है, या फिर कोई भी टेक्स्ट मैसेज भेजता है आपके पास, तो आपको आवाज़ नहीं मिल पाती, ना ही आपका मोबाइल वाइब्रेट करता है, जिस कारण से आपको पता नहीं चल पाता है कि हमारे पास व्हाट्सएप की तरफ से कोई मैसेज आया है। तो फ्रेंड ये कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, तो चलिए मैं बता देता हूँ कि किस तरीके से आप ये प्रॉब्लम को ठीक कर पाएंगे। आपके पास कोई भी व्हाट्सएप पे मैसेज भेजेगा तो आपको उसके नोटिफिकेशन साउंड मिलने लगेगा। तो फ्रेंड इसके लिए वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड व्हाट्सअप नोटिफिकेशन साउंड की प्रॉब्लम हमको दो वजह से आती है, तो आपको दोनों चीज़ों को चेक कर लेना है। सबसे फर्स्ट के लिए सिंपली आपको अपने व्हाट्सअप को ओपन कर लेना है। फिर जैसे ही आप अपने व्हाट्सअप को ओपन कर लेते हैं तो आपको ऊपर के साइड में थ्री डॉट मिलेंगे। तो सिंपली आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। फिर जैसे ही थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो सिंपली आपको इस सेटिंग वाले पे क्लिक कर देना है। फिर जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो सिंपली आपको इस नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आपको सबसे फर्स्ट में ऑप्शन देखने को मिलेगा कन्वर्सेशन टोन। आप देख सकते हैं अगर आपका यहाँ ऑफ रहेगा तो सिंपली आपको इसे यहाँ से ऑन कर देना है। फिर जैसे ये ऑन कर देंगे तो आपको ऊपर की साइड में थ्री डॉट मिलेंगे, तो सिंपली आपको इस थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है। फिर जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग मिलेगी, तो सिंपली आपको इस रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे एक बार और रीसेट पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड आपको एक बार रीसेट पे क्लिक कर देना है। फिर जैसे रीसेट पे क्लिक करेंगे तो आपकी ये नोटिफिकेशन की सेटिंग रीसेट हो जाएगी। तो फ्रेंड हमारे व्हाट्सअप नोटिफिकेशन की सेटिंग रीसेट हो चुकी है। तो फ्रेंड इससे ये होगा कि हमारे व्हाट्सअप पर जो भी हमसे गलती हुई रहती है नोटिफिकेशन में, वो सारी चीज़ें ठीक हो जाती है। फिर उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे सेकंड के लिए आपको अपने व्हाट्सअप पर लॉन्ग प्रेस करे रखना है, आपको अपने व्हाट्सअप पर दबाए रखना है कुछ इस तरीके से। फिर उसके बाद फ्रेंड आपके सामने ऐप इंफॉर्मेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो सिंपली आपको इस ऐप इंफॉर्मेशन पे क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे सबसे फर्स्ट ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन का। आप देख सकते हैं आप में थोड़ा ऊपर नीचे हो तो आपको ढूंढ लेना है, तो सिंपली आपको इस नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देना है। फिर जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे प्ले साउंड देख सकते हैं, प्ले साउंड है, और दूसरा है वाइब्रेट। अगर आपका ये ऑफ रहेगा, ये दोनों चीज़ें आपकी ऑफ रहेगी, तो सिंपली आपको इसे यहाँ से ऑन कर देना है। आपको वाइब्रेट को भी ऑन कर देना है, क्योंकि जब भी आपके पास कोई भी मैसेज आएगा तो आपका मोबाइल वाइब्रेट कर देगा और आपके पास साउंड आने लगेगा। तो फ्रेंड ये सारी सेटिंग कंप्लीट करने के बाद आशा करता हूँ कि आपकी ये व्हाट्सअप नोटिफिकेशन साउंड की प्रॉब्लम ठीक हो गई होगी। तो फ्रेंड आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। धन्यवाद।